धरती हर वक्त वाइब्रेट करती रहती है, चाहे कोई भूकंप आए या नहीं। हाँ, हर वक्त बिना रुके। वैज्ञानिकों ने खोजा है कि हमारी धरती हमेशा हल्का हल्का वाइब्रेट करती रहती है। इसे कहते हैं अर्थ्स हम, यानी धरती की गूंज। ये आवाज इतनी धीमी होती है कि इंसान तो क्या, सिर्फ सीस्मोमीटर जैसी बेहद सेंसिटिव मशीनें ही इसे पकड़ पाती हैं। अब सवाल उठता है, इसका कारण क्या है? कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि यह वाइब्रेशन हो सकता है गहराई में बहते मैग्मा की वजह से, या फिर समंदर की लहरें जब धरती से टकराती हैं। कुछ कहते हैं कॉस्मिक पार्टिकल्स भी इसमें रोल निभाते हैं। लेकिन सच तो यह है कि आज तक कोई भी पक्का कारण नहीं मिला। धरती की ये रहस्यमयी गूंज अब भी हमारे लिए एक अनसुलझी पहेली है। सोचिए, एक ऐसा राज जो हर वक्त हमारे पैरों के नीचे गूंज रहा है, लेकिन हम में से ज्यादातर को इसका एहसास तक नहीं।